I welcome you, we office bearer welcome you to the interactive session on smart manufacturing and production of mechanical auto export for promotion of mechanical auto expo 2020. This is an exhibition on machine tools and information technology being held from 21st to 24th February 2020. Present among us are Mr. B.S. Rana, Vice President, Udaan Media and Communication Private Limited, and Mr. Kapil, Vice President, Udaan Media and Communication Private Limited. Without any further delay, I would like Mr. Kapil to take over from the floor. And a very warm welcome to all the members of Mohali Industrial Association jinhone time nikala aaj ki shaam pe yahan pe hamare sath hone ke liye. First I will start the function with welcoming the office bearers. I will request my colleagues Mr. V.S. Rana and Mr. Suraji to please welcome Mr. I.S. Chhabra, Finance Secretary. And I will request my colleagues to please welcome Mr. Jagdeep Singh, Joint Finance Secretary. Please continue the welcome process with to Mr. Fishri Bala Singh, the Joint Secretary. Please continue the felicitation to Shri Kamal Kumar Dubar Singh, Joint Secretary. It is divided into two parts. One is on smart manufacturing and second is on the promotion of manufacturing. It is a collaborative thing because the theme of smart this MacArthur this year, MacArthur 2020 is smart manufacturing. With smart manufacturing, the word has come from US. All smart things come from US. And it is popularly known as Industry 4.0 in Europe. Europe has given a different terminology to it. And it is nothing new. It is basically upgradation of the process. It is big data thing. That whatever data, whatever your production processes, your assembly lines, or even into your clients and your market requirement, everything start getting recorded. If I just put it brief on how things started around 260 years ago in 1860, the first industrial revolution has come. Before that, everything was handmade, and when machines came, power loom came, the machine steam engine has come, then because of the increased demand, the production processes start. First, machines were introduced in 1860. Then second phase of industrial revolution came. Normally, any industrial revolution, whenever it has come in past, it has took around 30-40 years. It is the starting of the fourth revolution, this industry 4.0 or smart manufacturing. But everyone has to get involved into this thing sooner than later. The second industrial revolution came when assembly lines started getting created. उससे पहले सभी ये production एक ही जगह पे हो रहा था. Then because demand इतना बढ़ गया, then assembly lines start getting created. Third industrial revolution came, which I believe most of us are aware of. एक साल में पांच editions हम organize कर रहे हैं और ये जो अभी MacArthur की इसकी हम बात कर रहे हैं, अभी कपिल जी जैसे बताया कि इसमें 550 एग्जीबिटर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो पूरी ऑल इंडिया और बहुत सारे ओवरसीज कंट्रीज में लोग आ रहे हैं, और जो इसका एरिया है दैट इज 5 लाख स्क्वायर फीट एरिया कवर कर रहे हैं, और जो विजिटर एक्सपेक्ट कर रहे हैं दैट इज 50,000 अप्रोक्स विजिटर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जिसमें 10,000 प्रोडक्ट एंड सर्विसेज हैं, 1200 प्लस ब्रांड्स हैं. और ये जो अगर MacArthur की हिस्ट्री की मैं बात कर रहा हूँ तो 2012 में हमने स्टार्ट किया था इसको विद ओनली 52 क्लाइंट्स, और लास्ट ईयर जो हमारा शुरू था उसमें 425 एग्जीबिटर्स ने पार्टिसिपेट किया था विद ऑल डिफरेंट कंट्रीज एंड ओवरसीज मार्केट. और ये आप जो स्लाइड देख रहे हैं ये ग्राउंड की स्लाइड है जहाँ पे ऑर्गेनाइज होता है. द
that is in Ludhiana. Automation, CAD CAM, CNC controller, customized driver, feeder, motor drive, robotics, servo, PLC, software, steppers. ये सारी ऑटोमेशन में हमने डिवाइड किए हैं. सारी सारी कंपनीज प्रिंटेड हैं वेलकम किट में, बाय नेम आपको मिल जाएंगी. और अगेन मैं बोल रहा हूँ, ऐप पे भी आप सर्च कर सकते हैं, बाय प्रोडक्ट भी आप सर्च कर सकते हैं. अगर आपको उसमें तो पावर बैस चाहिए तो जस्ट टाइप पावर बैस, तो पावर बैस बनाने वाली कंपनी आपको ऐप पे मिल जाएगी, कौन कौन सी कंपनी है और किस स्टॉल में बैठी है. और आपको लोकेशन भी बताएंगे कि आपने जाके कि पावर ऐप में आपको किस जगह जाना है, कैसे मूव करना है, ऐसे भी आपको अपनी हेल्प. 15th of Jan के बाद हो जाता है. And as we have a machine tool industry, तो वहाँ पर जो चाइना से जो मशीनरी आ रही है वो 15th of December या 1st week of January में already वहाँ से dispatch हो चुकी है sir. As I communicate to all the delegates, all the dealer distributor जो है यहाँ पर, उनसे मैं directly contact में हूँ कि क्या impact है. बोलो कोई issue नहीं है, हमारे जो मशीनरी है, people are not coming, but वहाँ से जो मशीनरी आ रही है वो already यहाँ पर ports में आ चुकी है, जो timely हमारे लुधियाना में आ जाएगी. तो यहाँ पर जो चाइना के काउंटर पार्ट्स हैं, जो डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर या उनके जो कम्युनिकेटर, वो यहाँ पर टेक केयर कर रहे हैं. तो इससे मैकोटा को कोई हैम्पर नहीं है सर. फॉर द गॉड ग्रेस, मशीनरी ऑलरेडी वहाँ से डिस्पैच हो चुकी है, लुधियाना में इम्पोर्ट भी हो रही है. इवन द बोडो लेजर जो चाइना से लेजर में, उनकी मशीनरी हमारे लुधियाना में 10th of February को आ भी जाएगी सर हमारे इसमें. तो इससे एमएसएमई जो है लुधियाना की, उसको कोई बेनिफिट देते हैं इसके ऊपर? हम दिस इज फॉर नॉलेज. हर एक एग्जीबिशन जो इंडिया में हो रही है, एंड इफ इट इज रजिस्टर्ड टू एमएसएमई एंड एनएसएसई, तो उसके ऊपर एमएसएमई की तरफ से एक सब्सिडी प्रोग्राम है. सब्सिडी 80% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू, जो भी आपका बुकिंग वैल्यू होता है उसके ऊपर एक कैपिंग है. मतलब मिनिमम जो भी मिनिमम स्टॉल है, दिस इज फॉर एनी एग्जीबिशन इंक्लूडिंग मैकाटो. जो भी एग्जीबिशन में आप पार्टिसिपेट करते हैं उसमें जो मिनिमम साइज होता है स्टॉल का, इन आवर केस इट इज 9 square meter का स्टॉल, उसका जो मिनिमम प्राइस होगा, जैसे हमारे केस में 5500 है, तो 49,500 रुपीस का वैल्यू बनता है. उसका 80% आपको सब्सिडी मिल जाता है. ये एमएसआईसी के गेस्ट भी है और एमएसएमई के बोथ. एमएसआईसी से सब्सिडी और एमएसएमई होगी. मैंने एक बार बात किया आपके लुधियाना में, तो वो कहते हैं कि अगर आपने एग्जीबिशन लगाने हैं, अगर जैसे स्कोज अभी तो आपकी पंजाब में ही है, स्कोज मैं अभी बॉम्बे में लगा रहा हूँ, तो उसमें बोला 10% होने चाहिए पंजाब के, तब आपको सब्सिडी मिलेगी. मिनिमम 10 सर, इसमें मिनिमम 10 यूनिट्स होने चाहिए. मिनिमम 10 यूनिट्स होने चाहिए. द न्यू रेगुलेशन हैज बीन केम, जो इस साल से इंप्लीमेंट हुआ है. फ्रॉम फॉर द एग्जांपल, जैसे दिल्ली में कोई लग रही है एंड अब मोहाली से जा रहा है, तो वहां से 10 मिनट मिनिमम कंपनी फ्रॉम फ्रॉम पंजाब, फ्रॉम पंजाब, फ्रॉम पंजाब, फॉर पर्टिकुलर एनी फ्रॉम पंजाब, 10 यूनिट्स. एनएसएससी ने ऐसी कंडीशन है, सेम सेम आज जो आपने मैक ऑटो एक्सपोर्ट 2020 उसके बारे में आप कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, उसके रिगार्डिंग बताइए सर. मैं सुरजित भट्टाचार्जी ऑन बिहाफ ऑफ उड़ान मीडिया, जो जनरल मैनेजर ऑफ द कंपनी, इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूँ मेरा मैक ऑटो एक्सपो, जो 21 से 24 फरवरी लुधियाना ग्लाडा ग्राउंड में लगने जा रहा है. ये हमारा 9th एडिशन है शो का, और ये इंडिया की एज अ लार्जेस्ट एग्जीबिशन लगने जा रहा है, जिसमें 550 कंपनी ऑल ओवर इंडिया, नॉट ऑल ओवर इंडिया, ऑल ओवर ओवरसीज से भी पार्टिसिपेट कर रही है सर. जहाँ पर 850 से भी ज़्यादा लाइव मशीनरी इसमें आपको देखने को मिलेगा. इसमें सिर्फ मशीन टूल ही नहीं है, ऑटोमेशन, हाइड्रोलिक, न्यूमेटिक और स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग, इन लो कॉस्ट ऑटोमेशन में आप कैसे बना सकते हैं, उसमें सारी टेक्निकल्स आपको इसमें देखने को. सर इसमें गवर्नमेंट ने कुछ सब्सिडी में भी प्लान किया हुआ? गवर्नमेंट के थ्रू इसमें सब्सिडी भी अवेलेबल है. जो कंपनी एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट कर रही है उसमें मैक्सिमम जो है गवर्नमेंट की तरफ से 80% की तरफ से सब्सिडी भी अवेलेबल है, जिसमें गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा इसमें प्रमोट कर सके एमएसएमई कंपनीज को, कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें बेनिफिट ले सके सर. तो उसमें ये भी अवेलेबिलिटी है सर. मैं मनोज कपिल, उड़ान मीडिया एंड कम्युनिकेशंस प्राइवेट लिमिटेड से, यहाँ पे मोहाली इंडस्ट्री एसोसिएशन के साथ एक इवेंट कर रहे हैं. इसमें हम बेसिकली इंडस्ट्री को स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग के लिए अपना प्रोसेस अपग्रेड करने के लिए इनकरेज कर रहे हैं. स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग आने वाले टाइम के रिक्वायरमेंट है, बिकॉज जितनी भी इंडस्ट्री की वास्ट प्रोडक्शन केसेस हैं, जितनी आगे ट्रबल शूटिंग केसेस आ रहे हैं, तो उसमें स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग बिग वे में हेल्प कर सकती है. हमारा नेक्स्ट एक एग्जीबिशन आ रहा है मैकाटो के नाम से, जो कि 9th एडिशन है. ये 21, 22, 23, 24 फरवरी को लुधियाना में लाडा ग्राउंड में हो रहा है, और उसका थीम स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग है.
उस एग्जीबिशन में आपको 550 कंपनीज फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया और 20 इंटरनेशनल कंट्री से, इंटरनेशनल मार्केट से आ रही हैं। 850 मशीन्स लाइव वहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेट करेंगी, जिसमें एक इंडस्ट्री वाला बंदा जाके वो वहाँ पे अपनी एक नॉलेज गेन कर सकता है। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के बहुत सारी ऑप्शंस हैं, क्योंकि इसमें सभी एडवांस सेटअप वाली आ रही है, चाहे भी मेटल कटिंग मशीन्स हैं, मेटल फॉर्मिंग मशीन्स हैं, मशीन टूल्स हैं, ऑटोमेशन टेक्नोलॉजी, डिफरेंट काइंड ऑफ कंप्लीट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस सेटअप की मशीन्स वहां पे आपको मिलेंगी। तो आई रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस एग्जीबिशन में आएँ और 4 दिन में आप अपना मैक्सिमम नॉलेज गेन वहाँ पर कर सकते हैं अपनी प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए। थैंक यू। हाँ जी सर, अजय मोहाली इंडस्ट्री एसोसिएशन के मैक ऑटो वाले ने अपनी कॉन्फ्रेंस रखी है, उसके रिगार्डिंग मैक वाले इज नॉट ए न्यू इन दिस एग्जीबिशन, सिंस लास्ट 15 ईयर्स दैट अंडर द नेम ऑफ उड़ान ये एग्जीबिशन लगा रहे हैं। ये लुधियाना दे विच भी काफ़ी सालों तो लगा रहे हैं, और इस साल जी इन्होंने लगाई है ना, थीम हैगा वे ऑटोमेटेशन ऑफ द मशीन एंड अपग्रेडेशन ऑफ द मशीनरी, एंड अकॉर्डिंग टू दैम एंड अकॉर्डिंग टू वट इंफॉर्मेशन वी गॉट दैट फॉरन कंपनीज आर ऑल्सो पार्टिसिपेटिंग इन दिस एग्जीबिशन। एंड जिस तरह आप पंजाब नूं असीं अग्गे इंडस्ट्री विच ले जाना चाहते हैं, तो वो वास्ते इहो जिही एग्जीबिशनां बड़ी हैल्प करदी हैं। इंस्टेड ऑफ असीं यूरोप जाइए या दूजे शहर कंट्री जाइए, अगर सानूं अपनी इत्थे टैक्नोलॉजी अच्छी मिल जाए, जिस जो ये क्लेम कर रहे हैगे है, तो साढ़े वास्ते एक तो फाइनैशियली बर्डन नहीं पेगा, साडा टाइम नहीं वेस्ट होएगा, तीसरा जिहड़ा साडा सब तो वड्डा एम हैगा वे कि अपनी ग्लोबल कंपीटिशन वास्ते असीं मशीनां नूं अपग्रेड करना हैगा वे, उहदे विच साडी बहुत हैल्प कर सकते हैगे है। और इन्होंने एक होर नवी इन्फॉर्मेशन दिती हैगी है कि अगर कोई भी स्टेट दे 8 इंडस्ट्रियलिस्ट ये एग्जीबिशन पार्टिसिपेट करते हैं, तो 80% ऑफ द एग्जीबिशन फीस इन्हों MSME वालों रिफंड हो जाती हैगी है। इट्स ए वेरी गुड स्टैप, बट मेरी अपील होएगी MSME नू कि वाई 8, वाई नॉट 1 or 2 इवन एग्जीबिट कर रहे हैं, तो उन्होंने भी ये सबसिडी मिलनी चाहिए हैगी है, ताकि हर इंडस्ट्रीज नू एक इनकरेजमेंट मिले, कोई नवी प्रोडक्ट बना रहा है तो एग्जीबिशन चुकाए। एग्जीबिशन एक ऐसी चीज़ होंगी हैगी है जिथे तुम्हें विदाउट गोइंग टू द डिफरेंट ऑर्गनाइजेशन, गोइंग टू द डिफरेंट प्लेसिस, यू गैट एवरीथिंग अंडर वन रूफ। सो आई थैंक दैम एंड गिव दैम ए वेरी वेल गुड विशिज, एंड वी रियली होप दिस एग्जीबिशन प्रूव्स गुड फॉर पंजाब इंडस्ट्री, स्पेशली फॉर मोहाली इंडस्ट्रीज। अज मोहाली इंडस्ट्रीज एसोसीएशन ने 5 फरवरी नो एक प्रोग्राम इतने ऑर्गनाइज किया गया विद दी उड़ान टीम, जिदे विच के लुधियाना विच 21 तरीक तो 23 तरीक तक की 24 तरीक तक की लगन वाली एग्जीबिशन बारे मैंबरस नू डिटेली दसिया गया कि उत्थे कड़िया बाहरों कंपनीज आ रही हैं, उत्थे की टेक्नोलॉजी नवी टेक्नोलॉजी डिस्प्ले हो रही है, तो उसके बारे उहदे विच स्मार्ट टेक्नोलॉजी जिहड़ी इंट्रोडक्शन हो रही है, उहदे बारे उड़ान टीम दे मिस्टर कपिल एंड मिस्टर राणा ने बहुत अच्छी उहदे डिटेल बारे डिटेल ही दसिया, ते मैंबरस नाल नूं रिक्वेस्ट की थी कि उस इवेंट विच उह पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं एज मिनिस्टर, या अपना स्टाल लगा के भी उसते उत्थे उह अपनी प्रेजेंटेशन दूसरे विजिटर्स नूं अपने प्रोडक्ट बारे दस सकते हैं। प्लस उन्होंने एक होर चीज़ जी इतने सामने आई मैंबरस के क्वेश्चन आंसर सैशन, वो ये कि स्टॉल लगाने जे किसी भी स्टेट तो 10 यूनिट्स तो ज़्यादा स्टॉल लग रहे हैं, तो उत्थे 80% उन्होंने टोटल कॉस्ट के सबसिडी है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, तो इस खर्चा है उत्थे वो काफ़ी घट जाता है, जो अपने प्रोडक्ट नो मैक्सिमम नंबर ऑफ विजिटर्स नो दिखा के प्रमोट कर उन्हों को प्रमोट कर सकते हैं। तो देर इज ए इट्स ए वेरी बिग एग्जीबिशन, एंड मैक ऑटो ने दसिया कि उन्होंने उड़ान टीम ने दसिया कि इट इज़ वन ऑफ द सेकेंड लार्जेस्ट एग्जीबिशन ऑन टेक्नोलॉजी एंड मशीन टूल्स, जितों के कई कंट्रीज तो लोग आके अपने प्रोडक्ट एग्जीबिट कर रहे हैं, तो मैंबरस उस चीज़ का फायदा उठा सकते हैं।